Hello everyone, good morning everyone. This is Nidhi Dhruv, a law graduate and a company secretary. I welcome all of you to this wonderful platform of an academy, and I welcome all of you to my today's class of newspaper analysis. How are you all? How are you doing, guys? Yesterday I could not take class because I was not well. मेरी आवाज एकदम चली गई थी almost. अभी थोड़ा better है, फिर भी जरा सी आ रही है. Little better. But I could not take class yesterday because of the, you know, voice problem. Good morning, Nandini. Good morning, Ravi, Ankita. Welcome to the class, guys. How are you doing? So, today, guys, kaun sa din hai? 20th August. And Friday ka din hai. And I'm back again with the newspaper analysis session. So, as I always say, regularly say, this session is helpful for and law entrance exam aspirants, all the law entrance exam aspirants, as well as if you are giving any other entrance exam like banking, UPSC, कोई भी, तो भी आपको newspaper analysis section prepare करने में बहुत help होगा. So you yourself please attend the session, and you also please share about this session with whomever you know, जितने भी लोगों को आप जानते हो, उनसे share करो about the session. Share button वहाँ पे है, आप देख सकते हो, click करो. एंड आपके कॉन्टैक्ट्स में जितने भी नेबर्स, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीग्स जो भी हैं, जिसको ये करंट अफेयर्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उनके साथ शेयर कर दो अबाउट द क्लास. ठीक है, छोटा सा कॉन्ट्रीब्यूशन आप लोग कर दो. एंड मीनवाइल मैं थोड़ा अपना इंट्रोडक्शन दे देती हूँ एंड अन अकेडमी के बारे में थोड़ा आइडिया देती हूँ आप लोगों को. प्राजक्ता, गुड मॉर्निंग प्राजक्ता सिंह मैम, डू यू नो हाउ इज विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी? नो, I've not heard about. I mean, I've heard about is Vivekananda Global University, but review नहीं है, मतलब मेरे पास exact उसका feedback नहीं है, because कोई student वगैरह pass out नहीं हुआ है, तो मैंने ज़्यादा इसके बारे में जाना नहीं है, frankly. ठीक है, तो guys, I'm Nidhi Dhruv, I'm a law graduate and a company secretary, 8+ years experience in teaching for various law entrants. I was earlier associated with IMS Learning Resources. I'm still associated with CS and Cost Accountant Institute, and I teach them law subjects. Okay, I really love interacting with all the lovely students like and sharing my knowledge. So yeah, guys, that's me. हम लोग आज क्या करने वाले हैं? We are doing newspaper analysis today. These are the features of an academy which you can see on my screen. Amazing platform in today's date. Trust my word. If you have not joined an academy yet, आपने अभी तक join नहीं किया तो जल्दी से अपने प्ले स्टोर में जाइए, an academy learning app download कीजिए, sign up using my code Nidhi Life. आपको एक enter होने के लिए code पूछेंगे, तो Nidhi Life code use करके आप enter हो सकते हो an academy platform पे. Then बहुत सारी free वाली classes भी है, paid वाली classes भी है an academy platform पे. Free वाली classes को we call a special class on an academy platform. उसमें रेज योर हैंड ऑप्शन है, पोल ऑप्शन है, ऐसे एक डिस्टिंक्ट फीचर्स हैं जो दूसरे फ्री वाले प्लेटफॉर्म्स पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे. और उसके अलावा एनी टाइम एनी वेयर कोई भी रिकॉर्डेड सेशन देख सकते हो, मॉक टेस्ट, क्विजेस का रिपोजिटरी, ये सब तो बढ़िया से फीचर्स है ही है. ठीक है, तो जल्दी से पहले अनअकैडमी साइन अप कीजिए जिसने किया ही नहीं है. थोड़े दिन, हफ्ता, दस दिन आप स्पेशल क्लासेस देखिए पहले फ्री वाली. आपको एडुकेटर्स की टीचिंग कैसे लगती है? जैसे ही एंटर होगे Nidhi Life कोड यूज़ करके पहले मेरा नाम सर्च करो, Nidhi Dhruv. मेरी जितनी भी फ्री वाली क्लास आपको दिख जाएगी, देखिए. फिर दूसरे एडुकेटर्स की भी देखिए, आपको किसका टीचिंग अच्छा लग रहा है, कैसा लग रहा है, वो हिसाब से आप डिसाइड कीजिए कि आपको सब्सक्रिप्शन लेना है या नहीं. बट बहुत ज़्यादा लेट नहीं करना है सब्सक्रिप्शन लेने में, हफ्ता, दस दिन देखो स्पेशल क्लास एंड देन टेक अ कॉल. ठीक है, क्योंकि सब्सक्रिप्शन जितना जल्दी लोगे, 2022 एस्पिरेंट्स सारे जो अभी अपीयर कर रहे हैं या 2023 एस्पिरेंट्स, तो आप उस हिसाब से बैचेस से अच्छे से सिलेबस कंप्लीट करना चालू करोगे फॉर 2022 एस्पिरेंट्स स्पेशली. नाउ इज़ द टाइम यू टेक सब्सक्रिप्शन, बिकॉज अभी बहुत लेट किया तो सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा. एंड स्पेशल क्लासेस में आपके रैंडमली कुछ टॉपिक्स कवर होंगे, बट पूरे सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा. एंड पूरा सिलेबस अच्छे से जब तक आप नहीं करोगे, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू क्रैक क्लैट, आई टेल यू फ्रेंकली. सो क्लैट 2022 के लिए एक बैच चालू हुआ है अभी 16 अगस्त से, चार दिन पहले ज्वाइन. अलग अलग एडुकेटर्स अलग अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं. एंड 2022 के लिए और एक बैच है, चैम्पियंस बैच, जिसमें अलग अलग एडुकेटर आपको अलग अलग सब्जेक्ट्स करवा रहे हैं.
आपको जो भी एडुकेटर की टीचिंग पसंद है वो वाला बैच ज्वाइन कर सकते हो। बाय द वे वंस यू टेक सब्सक्रिप्शन आप जितने भी बैचेस अन अकेडमी पे अवेलेबल है वो सारे के सारे अटेंड कर सकते हो। देन लॉस फैक्टर ये क्लास 2023 एस्पिरेंट्स के लिए है, ठीक है, जो आज से ही स्टार्ट हो रहा है 20 अगस्त से, और मेरा ही फर्स्ट क्लास आई थी, मेरा ही क्लास आज शाम को है जीके का, जिसमें मैं स्टैटिक जीके करवाने वाली हूँ। गाइस सारे प्लस स्टूडेंट्स, ये प्लस स्टूडेंट्स के लिए है, मतलब सब्सक्राइब स्टूडेंट्स के लिए, तो 2023 एस्पिरेंट्स और इवन 2022 एस्पिरेंट्स स्टैटिक जीके करवाऊंगी और थोड़ा 2023 एस्पिरेंट्स को स्ट्रैटेजी बताऊंगी कि क्लास में आपको कैसे प्रिपेयर करना है। तो डेफिनेटली हैव टू कम टू माई क्लास टुडे। स्पेशल क्लास आज नहीं हो रही है, मैंने जैसे बताया प्लस क्लास है, स्पेशल क्लास नहीं ले रही हूँ आज। निधि लाइव कोड यूज़ करके आपको एडिशनल 10% डिस्काउंट मिलेगा। एनी वेज द प्राइस आर वेरी रीजनेबल, और एडिशनल 10% डिस्काउंट के लिए रिमेंबर माई कोड निधि लाइव, दैट्स इट। ये आपको इतना ध्यान में रखना है। लाइव क्विज फीचर स्टूडेंट्स ज़रूर यूज़ कीजिए, ये वाली टेस्ट भी ज़रूर दीजिए। आज फ्राइडे है, सी एन जी के का ये टेस्ट है, ज़रूर दीजिए, इट्स ओपन फॉर एवरी वन, फ्री फॉर एवरी वन, ठीक है। एंड ये जो चैनल पे आप मुझे देख रहे हो उसको सब्सक्राइब कर लो सो दैट यू डोंट मिस आउट एनी सेशन। कमेंट कर लो ऑन आर वीडियोज़ दैट हाउ डू यू फील, कैसा था, एंड लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिए, ठीक है। सो ये हुई बात थोड़ी मेरे बारे में, अन अकेडमी के बारे में, एंड नाउ लेट्स अस बिगिन विद द हिंदू न्यूज़पेपर एनालिसिस। ओके लेट्स स्टार्ट। ओके गुड, सभी लोग आ भी गए हैं, बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। गुड मॉर्निंग एवरीबडी, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। मैं ठीक हूँ, आवाज़ थोड़ी गई है मेरी, बट बाकी ठीक हूँ। कुल रजवीर प्रजाक्तान, व्हाट अबाउट कर्नावटी यूनिवर्सिटी, नो आइडिया अबाउट दैट एज वेल बेटा। माधव मिश्रा गुड मॉर्निंग। ओके कल की कल की क्लास मैं नहीं ले पाई, और आई नो न्यूज़पेपर भी आपको नहीं भेज पाई। आई विल ट्राई माय बेस्ट कि आज मैं वो कल वाला न्यूज़पेपर एटलीस्ट भेज दूँ आपको मार्किंग के साथ। सो सॉरी गाइस, मुझे एक्चुअली ठीक नहीं था तो मैं रेस्ट कर रही थी, एंड देन टाइम नहीं मिला मुझे वो करने का, तो आई एम सॉरी। नेक्स्ट अभी स्टार्ट करते हैं 20 अगस्त का न्यूज़पेपर एनालिसिस। CBI SIT टू इन्वेस्टिगेट, एक सेकेंड, CBI SIT टू इन्वेस्टिगेट बंगाल वायलेंस केस। सो कलकत्ता हाई कोर्ट में बंगाल पोस्ट पोल वायलेंस, जो भी इलेक्शन के बाद जो वायलेंस हुए थे उसकी रिगार्डिंग केस चल रहा था कलकत्ता हाई कोर्ट में। कलकत्ता हाई कोर्ट ने अभी CBI और SIT को बोला है, SIT स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, टू इन्वेस्टिगेट बंगाल वायलेंस केस, ठीक है। सो हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है, जूम करके दिखाती हूँ, देखिए। CBI एंड SIT मीन्स स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम टू इन्वेस्टिगेट बंगाल वायलेंस केस, हाई कोर्ट ऑर्डर सबमिशन ऑफ स्टेटस रिपोर्ट्स विद इन 6 वीक्स। सो 6 वीक्स के अंदर अंदर उनको स्टेटस रिपोर्ट दे देना है बंगाल वायलेंस के बारे में, इन्वेस्टिगेशन करके रिपोर्ट सबमिट करना है हाई कोर्ट में 6 वीक्स के अंदर, ठीक है। तो कलकत्ता हाई कोर्ट ऑन थर्सडे डायरेक्टेड अ CBI investigation into all cases of murder and crimes against women in connection with alleged post-poll violence, right? जो भी against women rape वगैरह भी हुआ था, murder हुआ था लोगों का, जो भी post-poll violence हुए थे उसके regarding investigation का काम CBI को सौंपा है। For other cases the court constituted a special investigation team, और कुछ murder और rape वाले cases CBI करेगी, बाकी कुछ type के violence के case के लिए SIT बैठाया है, मतलब स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ऑफ 3 सीनियर IPS ऑफिसर्स ऑफ द वेस्ट बंगाल कैडर, तो वो लोग सर्च करेंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, दिस इज़ वन इम्पॉर्टेंट न्यूज़। आई एम मार्किंग दिस, आई एम पुटिंग अ स्टार मार्क ओवर दिस। ऑल द न्यू स्टूडेंट्स आउट देयर प्लीज़ अंडरस्टैंड, रिमेंबर मैं जो भी स्टार आपको नोट्स बनाना है, आई ऑल्सो हेल्प यू आउट इन दिस सेशन फॉर मेकिंग नोट्स। सो जब भी नोट्स बनाना है वो वाले टॉपिक को मैं स्टार मार्क कर दूँ, और जितना मैंने अंडरलाइन या हाईलाइट किया है वो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है, इसमें ये बॉक्स वाला पढ़ने की अभी ज़रूरत नहीं है, तो जितना हाईलाइटेड है वो लिखिएगा, ठीक है। दैट्स इट, इतना आपको ये लिखना है, ये नोट्स बनाना है, नेक्स्ट वाला न्यूज़ करेंगे। बाय द वे देखो, ये सेशन आपको बहुत सारी वे में यूज़फुल है, मैं ये भी बताना चाहूँगी सभी स्टूडेंट्स को।
आपका इंग्लिश सेक्शन में रीडिंग वोकैबुलरी के लिए हेल्प करेगा। लीगल रीजनिंग के भी टॉपिक्स मैं करवाती हूँ। लीगल रीजनिंग में भी अभी क्लैट में तो आपको पैसेजेस ही देते हैं करंट अफेयर्स के, तो वो भी कवर होता है। और मैं बताती हूँ कि ये लीगल रीजनिंग में काम लगेगा, ये वाले वैसे न्यूज़ है। मैं आपको ऑफकोर्स करंट अफेयर्स जीके में तो प्रिपेयर कर ही रहा है, आपका स्टैटिक एज वेल एज करंट अफेयर्स प्रिपेयर हो रहा है, ये तीन चीज़। इसके अलावा आपको कैसे नोट्स बनाना है न्यूज़पेपर एनालिसिस का, वो भी मैं समझाती हूँ। स्टार मार्क करके रेडीमेड देती हूँ, पूरा मार्किंग वाला न्यूज़पेपर भी आपको रेडी दे देती हूँ कि कितने न्यूज़ पढ़ने हैं, किसको स्किप करने हैं, किसको डिटेल में, किसको ऊपर ऊपर से पढ़ना है, ये सब समझ में आता है। तो बहुत सारे फ़ायदे हैं ये न्यूज़पेपर एनालिसिस सेशन के, आप रेगुलर अटेंड करो बस, ये ज़रूरी है। बिकॉज मंडे टू सैटरडे मैं रोज़ इसलिए लेती हूँ बिकॉज इट्स नेसेसरी कि एवरी डे करंट अफेयर्स अपडेट हो। यू कैन नॉट अक्यूमलेट करंट अफेयर्स एंड दो तीन महीने का करके एक साथ पढ़ेंगे, यू कैन नॉट डू लाइक दैट बिकॉज इतना ज़्यादा याद नहीं रहता है फिर रोज़। तो रोज़ थोड़ा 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 याद करना है, ठीक है। तो दैट्स वॉट यू आर सपोज टू डू। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो हमारा चैनल सो दैट मेरा एक भी सेशन आप मिस ना करो, और रोज़ करंट अफेयर्स अपडेट करो। एंड मैंने जैसे बताया शेयर भी ज़रूर करना, और आप लोग को अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक बटन भी हिट करना गाइज, ठीक है। चलो नेक्स्ट न्यूज़ इज US इज़ नॉट इंटरेस्टेड इन ट्रेड पैक्ट गोयल, पीयूष गोयल सेज। पीयूष गोयल ने ये बता ये एक अपना यू नो अनाउंस किया है, न्यूज़ बताया है कि हमने ट्राई किया है USA के साथ ट्रेड फ्री ट्रेड अग्रीमेंट करने का, वो ट्रेड पैक्ट के लिए अभी US इज़ नॉट रेडी, US ने ऐसे सिग्नल्स दिए हुए, ठीक है। सो वी विल लुक एट वर्किंग विद देम ऑन मार्केट एक्सेस इश्यूज सेज मिनिस्टर। पीयूष गोयल बोल रहे हैं कि हम ट्राई करेंगे कि हम उनके साथ वर्कआउट करके कोई मार्केट एक्सेस हमें वहाँ का भी मिले, हम US वाले लोगों को भी हमारी चीज़ें बेच सके, वो पॉइंट ऑफ व्यू से ट्राई करेंगे, ठीक है। तो ये जो हाइलाइटेड वगैरह है ये चीज़ ध्यान में रखना है, सिर्फ ध्यान में रख लो, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है ये वाली न्यूज़ पर्टिकुलरली, ठीक है। प्राजक्ता इज़ वेरी कन्फ्यूज विच कॉलेज टू चूज, ओके प्राजक्ता। जस्ट प्राजक्ता यू कैन डू वन थिंग ऑन टेलीग्राम, यू कैन जस्ट मैसेज मी एंड लिस्ट डाउन द यूनिवर्सिटीज यू वॉन्ट टू कम टू नो, यू वॉन्ट टू नो अबाउट, आई इंक्वायर अबाउट दैट, आई आस्क मोर एंड मोर स्टूडेंट्स अबाउट इट, लाइक माई स्टूडेंट्स हु हैव पास्ड आउट एंड हु इज ऑलरेडी डूइंग LLB, हाउ इज दिस, इफ दे हैव एनी एक्सपीरियंस ऑफ दिस, एंड देन आई लेट यू नो फॉर श्योर, ठीक है। सो प्राजक्ता यू कैन जस्ट पिंग मी फॉर दिस। तीशा ट्रेड पैक्ट मीन्स ट्रेड रिलेशन अच्छे करने के लिए ट्रेड अग्रीमेंट हमें US के साथ करना है, पीयूष गोयल ने कहीं ना कहीं वैसा ऑफर किया है उनकी मिनिस्ट्री ने, बट US इज़ नॉट इंटरेस्टेड, स्पेशली फ्री ट्रेड अग्रीमेंट। फ्री ट्रेड अग्रीमेंट में क्या होते हैं, बैरियर्स नहीं होते, रिस्ट्रिक्शंस नहीं होते दो कंट्री के बीच में ट्रेड करने के लिए, लाइक ड्यूटीज़ वगैरह टैक्सेस भी जो लगाते हैं वो भी बहुत कम लगाते हैं, एंड अदरवाइज रिस्ट्रिक्शंस नहीं होते कि ये फॉलो करो ये फुलफ़िल करो, ऐसे कम रिस्ट्रिक्शंस के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होता है। तो वो हमारा इरादा है कि US के साथ करने का, बट US इंटरेस्टेड नहीं लग रहा है, ऐसे सिग्नल्स मिले हैं, ठीक है। ये जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है फर्स्ट पैरा वो भी रीड कीजिए। ठीक है, डन रीडिंग एवरीबडी। तो मैं फिर नेक्स्ट न्यूज करती हूँ। आज फ्रंट पेज से हमें सिर्फ दो ही ये न्यूज करने हैं, आज मुंबई एडिशन लिया है मैंने। फ्रंट पेज पे आज यही दो इंपॉर्टेंट न्यूज है, बाकी हमें नहीं करना है। ओके नेक्स्ट, ये फ्रंट पेज के सारे न्यूज़ हो चुके हैं, नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट न्यूज़ देखेंगे कौन से है। दिस वन इज़ अ बिग न्यूज़, सेंटर फॉर CBI इंक्वायरी इनटू DTC बस स्कैम। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने नई बसेस लॉन्च की थी, DTC बस, ठीक है। तो ये DTC बस सेंट्रल गवर्नमेंट का ऐसा बोलना है कि इसमें बहुत बड़ा स्कैम हुआ है, बहुत बड़ा फ्रॉड करके ये बसेस लाई गई है। दिल्ली गवर्नमेंट ने ऐसा बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट ये बोल रही है दिल्ली गवर्नमेंट को कि अगेंस्ट एलिगेशन लगा रही है। एक इंक्वायरी पैनल जो दिल्ली के गवर्नर ने एक पैनल बिठाई थी, उसने इंक्वायरी करके वैसे क्लीन चिट दे दिया है कि ठीक है ये बस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बसेस लॉन्च किए उसमें।
बट फिर भी सेंट्रल गवर्नमेंट इज आस्किंग फॉर सीबीआई इंक्वायरी कि इसमें ये स्कैम में सीबीआई इंक्वायरी होना चाहिए। ठीक है, मैं जूम करके सारा कुछ दिखाती हूँ। सो एन इंक्वायरी पैनल गेव अ क्लीन चिट इन द मैटर, दिस इज अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी अगेंस्ट अस, दिल्ली गवर्नमेंट ने ये बताया है कि ये तो हमारे अगेंस्ट पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी की जा रही है, हमने इंक्वायरी पैनल में ने तो हमें क्लीन चिट ऑलरेडी दे दी है। ठीक है, सो द होम मिनिस्ट्री हैज रेकमेंडेड अ प्रिलिमिनरी इंक्वायरी फॉर द सीबीआई इनटू द परचेज ऑफ 1000 लो फ्लोर बसेस बाय द दिल्ली गवर्नमेंट। ये इश्यू पे उनको सीबीआई इंक्वायरी चाहिए। मिनिस्ट्री सेड एग्जामिनिंग द मैटर एंड विद द अप्रूवल ऑफ इट कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इट हैड रिक्वेस्टेड द डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग टू टेक नेसेसरी एक्शन फॉर अंडरटेकिंग अ प्रिलिमिनरी इंक्वायरी बाय द सीबीआई। तो मिनिस्ट्री ने बोला है कि हमें सीबीआई का इंक्वायरी चाहिए प्रिलिमिनरी लेवल पे। द बीजेपी एंड कांग्रेस दैट एड्रेस द इश्यू, बीजेपी और कांग्रेस से साथ में आके दिल्ली गवर्नमेंट, आम आदमी पार्टी की जो गवर्नमेंट है दिल्ली गवर्नमेंट, उनके अगेंस्ट इश्यू उठाया है। डिमांडेड द ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर एंड डीटीसी चेयरमैन कैलाश गहलोत एंड ऑल दोज ऑफिशियल इन्वॉल्व मस्ट बी रिमूव्ड फ्रॉम देयर पोस्ट विद इमीडिएट इफेक्ट एंड फ्री एंड फेयर प्रोब मस्ट बी एंश्योर्ड। तो ये लोग चाहते हैं कि दिल्ली के जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है, डीटीसी चेयरमैन है कैलाश गहलोत, वो भी रिज़ाइन करें, दूसरे मिनिस्टर्स भी जिसमें इन्वॉल्व है वो लोग रिज़ाइन कर दें और इसका फेयर एकदम पूरा अच्छे से फेयर तरीके से इन्वेस्टिगेशन किया जाए, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन, दैट इज़ व्हाट दे वांट। ठीक है, ये वाली न्यूज़ लिखना ज़रूर गाइज, इसमें मैंने जितना हाईलाइट किया हुआ है प्लीज़ लिखिए। नेक्स्ट वन, सीएम टू इनॉग्रेट कैपिटल्स फर्स्ट स्मॉग टावर। सो फर्स्ट स्मॉग टावर मतलब बिकॉज दिल्ली में पोल्यूशन इतना ज़्यादा है, फर्स्ट स्मॉग पावर सिटी के बीच में लगाया जा रहा है, बहुत सारे स्मॉग पावर्स लगाने का प्लान है, बट इसी स्मॉग टावर से देखा जाएगा, एक्सपीरियंस किया जाएगा कि कितना इफेक्टिव है ये पोल्यूशन कंट्रोल में, और उस हिसाब से ज़्यादा दूसरे टावर्स फिर लगाए जाएंगे। सो सीएम इज़ गोइंग टू इनॉग्रेट दैट ऑन 23rd August। सो दिल्ली गेट्स इज फर्स्ट स्मॉग टावर। ठीक है, वॉट इज स्मॉग टावर, इधर आपको बताया है, देखिए प्लीज रीड कीजिए। प्लीज रीड एवरीबडी वॉट इज स्मॉग टावर, पूछ सकते हैं, ये स्टैंडिंग फैक्ट थोड़ा ध्यान में रखिए, आपको फोटो भी दिखाई है, प्लीज ध्यान में रखिए इसको। आई होप एवरीबडी इज डन रीडिंग, सबको समझ में आ गया व्हाट इज स्मॉग टावर। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट पेज, उसके बाद कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज है देखते हैं। हम आ चुके हैं हमारे एडिटोरियल पेज पे, विच इज लाइक वेरी इंपॉर्टेंट पेज जनरली, बट आजकल तो पता नहीं लीड सेक्शन में भी कोई इंपॉर्टेंट नहीं आता है, मैं रोज़ देखती हूँ। लेसन फ्रॉम इंडियाज ऑल कॉज मोर्टालिटी डेटा, तो ये कोविड के बारे में पूरा है एंड मैंने ये कंटेंट देख लिया है, इतना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से खास काम का नहीं है, सो वी आर नॉट टेकिंग दिस। देन अब्राहम अकॉर्ड्स एज इंडियाज वेस्ट एशिया ब्रिज, ये भी मैंने पढ़ा है, कंटेंट इज़ नॉट दैट यूजफुल फॉर एग्जाम्स। देन इवन दिस एडिटोरियल वी आर गोइंग टू स्किप टुडे, ऑप्टिमिस्टिक असेसमेंट, तो एक आरबीआई का मंथली बुलेटिन जो बाहर आया है उसमें जिस तरीके से बोल रहे हैं कि नहीं हमारा इकोनॉमी काफ़ी स्टेबल चल रहा है अभी फिलहाल, कोई टेंशन नहीं है, ऐसा आरबीआई का बोलना है, तो उस बारे में और कुछ फिगर्स दिए हैं जो कि मुझे नहीं इतना कुछ काम का लगा ये कंटेंट, तो आपके एग्जाम में पूछने लायक नहीं लगा, यू कैन स्किप दिस। नेक्स्ट वन इज आर्म्स एंड द विमेन, दिस वी आर गोइंग टू डू वेरी मच इन डिटेल एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा वाला आर्टिकल है, एंड मैंने बहुत सारा कुछ आई नो हाईलाइट किया इसमें, बट सब कुछ लिखना है। एवरीबडी प्लीज़ मेक अ कीप हैव अ नोट दैट एवरीथिंग वॉट एवर इज हाईलाइटेड इन दिस पर्टिकुलर आर्टिकल एडिटोरियल, प्लीज़ राइट दैट डाउन। ओके, ये लिखना है, ये वाला आर्टिकल काफ़ी काम का है, कैसे क्या एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे सब समझाती हूँ। ठीक है, वेलकम टू रिंकू, वेलकम टू द क्लास, गुड मॉर्निंग। Arms and the women. Gender parity in the army is happening at a slow pace and is mostly led by the courts. तो army में पहले से it's more of male oriented field.
it has been like that since years, but now जेंडर पैरिटी आर्मी में बढ़ रहा है स्लोली स्लोली एंड मोस्टली वो कोर्ट्स के डिसीजन के वजह से ही जेंडर पैरिटी आ रहा है तो ये देखने को मिला है. कैसे? तो ऑलरेडी हमें पता है 2020 में एक बहुत अच्छा डिसीजन आया था जिसमें परमानेंट कमीशन वुमेन ऑफिसर्स को दिया जाए, वैसा डिसीजन था. और ये अभी वेनसडे को, मतलब कल के दिन ही एक डिसीजन आया है, परसों के दिन ही एक डिसीजन आया है जिसमें बोला गया, जिसमें भी एक फीमेल ओरिएंटेड है कि एनडीए एग्ज़ाम्स अभी विमेन कैंडिडेट्स भी दे सकते हैं. देखते हैं पूरे आर्टिकल को अच्छे से डिटेल में. तो ये दो बड़े लैंडमार्क जजमेंट बहुत अच्छी जेंडर पैरिटी ला रहा है ये वाली फील्ड में भी. ओके, सो विमेन हैव बीन फाइटिंग अ टफ एंड अपहिल बैटल फॉर इक्वल अपॉर्चुनिटीज इन द इंडियन आर्मी, राइट. इतने टाइम से हम इंडियन आर्मी में विमेन उनको एंट्री मिले इसके लिए फाइट कर रही है. इन अ लैंडमार्क जजमेंट, जिसको ये भी नहीं पता है ध्यान में रखना है ये कौन सा जजमेंट था. इन फरवरी 2020 एक पास हुआ था जजमेंट. सुप्रीम कोर्ट आज द गवर्नमेंट टू अबाइड बाई इट्स ओन पॉलिसी एंड ग्रैंड परमानेंट कमीशन टू वुमेन इन शॉर्ट सर्विस कमीशन एंड गिव देम कमांड पोस्टिंग्स इन ऑल सर्विसेज अदर देन कॉम्बैट. ठीक है, सो ये जजमेंट फरवरी 2020 में आया था जो कि एकदम बढ़िया सा जजमेंट था. गवर्नमेंट को बोला कि अपनी पॉलिसी को साइड में रखो, परमानेंट कमीशन वुमेन को मिलना चाहिए शॉर्ट सर्विस कमीशन में एंड कमांड पोस्टिंग्स में भी. ठीक है, ये जजमेंट क्या था, इसका साइटेशन इज सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस वर्सेस बबीता पुनिया एंड अदर्स, ये केस का नाम है फरवरी 2020 वाले जिसमें ये डिसीजन दिया था. टॉप कोर्ट पॉइंटेड आउट दैट वुमेन हैड प्लेड अ सिग्निफिकेंट रोल इन द आर्मी सिंस देयर इंडक्शन इन 1992 and extending permanent commission to women's SSC officers is a step forward in recognizing and realizing the right of women to equality of opportunity in the army. तो आर्मी में इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी उनको मिले इसके लिए बहुत अच्छा ये डिसीजन रहा, बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट रहा. ठीक है, तो डिस्पाइट स्ट्रिंजेंट वर्डिक्ट सिस्टमैटिक इश्यूज रिमेन इन द आर्मी. तो सिस्टमिक इश्यूज रिमेन इन द आर्मी. नो डाउट सुप्रीम कोर्ट ने अच्छा सा डिसीजन दिया, बट फिर भी आर्मी में सर्टन इश्यूज तो है, वो लोग इतना जल्दी से वुमेन को एक्सेप्ट नहीं कर रहे एंड वुमेन ऑल्सो हैव गॉन बैक टू द कोर्ट टू सॉर्ट आउट द इश्यूज. अनदर स्टेप फॉरवर्ड इंश्योरिंग दैट वुमेन गेट एन इक्वल अपॉर्चुनिटी एज लेट डाउन बाय कॉन्स्टिट्यूशन हैज बीन टेकन ऑन वेनसडे. तो और एक ऐसा केस वेनसडे को आया जिसमें अच्छा डिसीजन आया है. When the court passed an interim order allowing women to appear for National Defence Academy entrance exam on September 5th September को NDA entrance exam हो रहा है. Please make a note कि इसके पहले NDA वाला exam सिर्फ female candidates दे सकते थे, females के लिए एक अलग exam रहता था. तो इसके ऊपर एक case किया गया कि constitution के हिसाब से opportunity public employment में, मतलब army वगैरह में जॉब की अपॉर्चुनिटी या पढ़ने का एग्ज़ाम देने का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए. आर्टिकल 14 और 16, 17 सब कुछ वायलेट होता है. टिल नाउ टू मैन कुड जॉइन द सॉरी टू टिल नाउ वुमेन कुड जॉइन द आर्मी थ्रू द IMA एग्ज़ाम, इंडियन मिलिट्री एकेडमी एंड ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी. इसके थ्रू ही वुमेन आर्मी ज्वाइन कर सकती थी. डायरेक्टिव अलाउज गर्ल्स हु क्लियर द एग्ज़ाम to study the NDA and then at the IMA or the Naval and Air Force Academies and become commissioned officers. So just like males, abhi ye log bhi after this judgment, they are allow girls who clear the exam to study at the NDA. Jo NDA ka entrance exam clear karta hai, wo NDA mein padh sakta hai, fir IMA mein padh sakta hai and fir Naval ya Air Force jo isme bhi unko jana hai, wahan ke commissioned officers ban sakte hai. The directive is subject to further orders from the court and the case has been posted for hearing again on September 8. तो जब ये directive तो दे दिया है कि उनको दिया जाए, enter किया जाए, but ये further orders के लिए भी wait करना है court के. तो basically September 5 को appear कर सकते हैं, but इसमें और क्या advancement करना है, वो 8th of September को बाद में वो लोग certain order और भी देंगे इसके लिए. Additional Solicitor General Aishwarya Bhatti जब भी appear कर रहे थे for the government and Indian Army, told the court that it was a policy decision not to allow women to take NDA exam.
The bench of our justices Sanjay Kishan Kaul and Rishikesh Roy said it was based on gender discrimination, directing the center and the army to take a constructive view. तो जो government को और Indian army को represent करने वाली lawyer थी वो भी female ऐश्वर्या भट्टी, उन्होंने ये बोला कि एक पॉलिसी डिसीजन है, हमारा अंदर का डिसीजन है, इसमें कुछ इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए और कोई जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हम नहीं कर रहे. बट द रूलिंग केम ऑन अ रिट पिटिशन. ये क्यों ऐसे आया था कि रिट पिटिशन, उनके फंडामेंटल राइट्स जब भी वायलेट होते हैं रिट पिटिशन फाइल किया जाता है. तो ऑफकोर्स आर्टिकल 14, 15, 16, 17 सब वायलेट हो रहा था. एक रिट पिटिशन फाइल की कुश कारला ने, सीकिंग परमिशन फॉर वेमेन टू सिट फॉर द एनडीए एंट्रेंस एग्जाम. Mr. Karla argued that Article 14, 15, 16 and 19 of the Constitution, which uphold the values of equality and allows equal non-discriminatory opportunities at work, were being violated by denying eligible women the opportunity. तो work में सभी का non-discriminatory opportunities मिलना चाहिए, सब कुछ equality मिलना चाहिए. ये वाला Mr. Karla का argument था कि Constitution का violation हो रहा है literally. अगर इक्वल अपॉर्चुनिटी एलिजिबल वेमेन को नहीं दिया जाता है तो. सो इन दैट कॉन्टेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर ने भी अभी इंडिपेंडेंस डे पे, लाइक 5 दिन पहले ही 15 अगस्त को, उन्होंने अपनी स्पीच में बोला था कि गर्ल्स विल बी ग्रांटेड एडमिशन इन द सैनिक स्कूल, सैनिक स्कूल्स में भी गर्ल्स को एडमिट किया जाएगा. दैट इज़ क्वाइट अ वेलकमिंग मूव टूवर्ड्स प्रिपेयरिंग देम फॉर एन इक्वल रोल एंड लाइफ इन द मिलिट्री. सो ये एक अच्छा मूव किया था और ये मतलब जो अनाउंसमेंट भी था वो अच्छा था और ऐसा होप किया जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा वुमेन को अलाउ किया जाए इंडियन आर्मी में. सो ये पूरा हमने एडिटोरियल बहुत अच्छे से पढ़ लिया है डिटेल में. कुछ भी नहीं समझ में आ गया तो पूछो, समझ में आ गया तो बोलो यस मैम समझ में आ गया. चलो एवरीबडी से यस मैम समझ में आ गया और जल्दी से लाइक बटन भी हिट करना अगर नहीं किया अभी तक तो. ठीक है, नो रिंकू कल नहीं हुई थी, कल मुझे ठीक नहीं था. देखो अभी भी आप देख रहे हो ना मेरी आवाज़ कैसी है, कल तो एकदम निकल ही नहीं रही थी. गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग एवरीबडी. कूल, ठीक है, तो ये हुआ हमारा ऑडिटोरियल. लेट्स मूव टू अनदर इम्पोर्टेंट न्यूज़. आई एम सॉरी, आगे के पेज हो गया. देन लेट्स सी व्हाट इज द नेक्स्ट इम्पोर्टेंट न्यूज. दिस वन, दिस इज अ इम्पोर्टेंट न्यूज, आई विल ज़ूम इट मोर. सुप्रीम कोर्ट एक्विट्स फैमिली सेंटेंस टू लाइफ. केस अ शॉकिंग रिमाइंडर ऑफ पुलिस डॉसिलिटी टू पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस सेज बेंच. सो पुलिस हम बोलते हैं जैसे मिनिस्टर की जेब में होती है, मतलब मूवीज़ में भी हमने ये डायलॉग सुने हुए. तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट भी बोल रही है कि एक हद हो गई, मतलब किस तरीके से पुलिस इतना ज़्यादा पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस होती हो सकती है, पॉलिटिशियंस से इन्फ्लुएंस हो सकती है. एंड इसका एक शॉकिंग रिमाइंडर है ये वाला केस. तो केस क्या था, सुप्रीम कोर्ट acquitted 3 members ऑफ अ फैमिली फ्रेम्ड बाई द पुलिस एक्टिंग अंडर पॉलिटिकल प्रेशर एंड सेंटेंस टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट बाई द कोर्ट्स आफ्टर दे कंप्लेन अबाउट देयर रिलेटिव्स मर्डर ओवर अ 20 rupees 250 डेट 13 years अगो. तो 13 साल तक इनोसेंट लोग जेल में थे, दैट्स जस्ट टू बैड. तो एक दिखा रहा है कि पुलिस कैसे फ्रेम अप कर सकती है लोगों को और कितने सालों तक जेल में रख सकती है. तो सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली उनको एक्विट किया, मतलब फ्री रिलीज किया. ठीक है, जिसमें पॉलिटिकल प्रेशर में पुलिस ने उनको फ्रेम अप किया था, जिसमें व्हेन ये 3 लोग फैमिली के उनके रिलेटिव के मर्डर के बारे में FIR लिखाना है पुलिस में, तो पुलिस ने पूरा केस उन पर ही डाल दिया. ठीक है, तो उन सिर्फ 250 रुपये की डेट के लिए कैसे मार दिया गया उनके रिलेटिव को 13 साल पहले. ये लोग ये बताने पुलिस स्टेशन में गए, FIR लॉन्च करवाया, तो पुलिस ने पूरा केस उन पर ही डाल दिया. तो क्या हुआ था 2008 में, इन मई 2008 अ ग्रीवियसली इंजर्ड नंद किशोर वॉज रश टू हॉस्पिटल बाय माधव. किशोर वॉज द ब्रदर ऑफ राजू यादव. यादव वॉज मैरिड टू माधव सिस्टर शशोधरा बाई, बट किशोर वॉज डिक्लेयर डेड ऑन अराइवल. ठीक है, सो 2008 में क्या हुआ था,
एक इंसान नाम किशोर नाम का इंसान था, वो ग्रीवियसली इंजर हुए थे ठीक है, और उनको माधव ने जल्दी से ही हॉस्पिटल में वो लेके गए थे। और ये जो नंद किशोर वॉज द ब्रदर ऑफ राजू यादव ठीक है, तो ये माधव उनको हॉस्पिटल में लेके गए थे, राजू यादव के ये ब्रदर थे। और यादव राजू यादव वॉज मैरिड टू माधव सिस्टर ठीक है, सो बेसिकली ब्रदर इन लॉ उनके थे, ब्रदर इन लॉ थे ठीक है। किशोर वॉज डिक्लेयर डेड, जब ही हॉस्पिटल लेके गए तो अराइवल पे ही बोल दिया कि नहीं वो कुछ बच्चे नहीं है, डेड हो गए हैं। शशोधरा बाई इन्फॉर्म द पुलिस एंड थ्री ऑफ देम नेम्ड टू मैन रुहिया एंड कैलाश इन द FIR एज द कल्प्रिट्स। तो उसकी बहन जो थी जिसका मर्डर हो गया, उसने बोला कि ये दो आदमी रुहिया एंड कैलाश FIR में उनका नाम लिखा है कि ये लोग कल्प्रिट है। However, the case took a bizarre turn when Madhya Pradesh police turned on them, जिसने FIR लिखाया उन्हीं पे केस कर डाल दिया पूरा। Instead of investigating the FIR, police arrested three family members of the dead man. The trial court convicted all three and sentenced them to life imprisonment. पुलिस ने पूरा केस उन पे डाल दिया कि ये लोग ने ही मार दिया उसको, और उनको उनका केस चला ट्रायल कोर्ट में मध्य प्रदेश की, एंड उनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट का ऑर्डर सुना दिया गया। देन हाई कोर्ट में, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में भी ये केस गया, वहाँ भी यही डिसीजन आया। तो नाउ सुप्रीम कोर्ट इज सेइंग कि हम लोग शॉक है कैसे सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट दोनों ने क्रूशियल पार्ट केस का नहीं देखा। बिसाइड जस्टिस रामासुब्रमण्यम वंडर वाई बोथ कोर्ट्स फाउंड नथिंग अमिस इन द प्रोसिक्यूशन वर्जन दैट अ मर्डरर वुड रश हिज विक्टिम टू द हॉस्पिटल इन एन ऑटो रिक्शा। तो कैसे ये बात हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट ने मिस कर दी कि खुद अगर वो इंसान ही उसको मर्डर करता मिस्टर माधवी, तो क्यों वो उसको हॉस्पिटल ऑटो रिक्शा में कैसे भी करके पहुंचा था, क्या ये सही बात है? तो डेफिनेटली कुछ मिसिंग है। तो ये मिसिंग था कि पॉलिटिकल प्रेशर में पुलिस ने ये किया था, और दोनों हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट दोनों ने डिसीजन सुना दिया था। फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने इनको फ्री डिक्लेयर किया, एक्विट कर दिया ये फैमिली को। 13 साल फिर भी वो लोग जेल में रहे विदाउट एनी रीजन, सो दैट्स जस्ट टू बैड। सो दैट्स अनदर इम्पोर्टेंट न्यूज ओके। कुर्त इज सेइंग आई एम वेरी हैप्पी इंडिया वर्ल्ड ऑफ तालिबान राइजिंग। रिंकू सिंह मैम काइंड ऑफ एसपी क्विज कब होगा अब स्पेशल क्लास में? नेक्स्ट ट्यूजडे, कमिंग ट्यूजडे होगा बेटा। संडे को लीगल रीजनिंग की क्विज प्लान कर रही हूँ, और सिंस हम लोग को अभी 16-20 अगस्त का करना है, तो अभी 20 अगस्त आज ख़त्म होगी, तो फिर मैं करवाऊँगी ट्यूसडे को करवाऊँगी ठीक है। नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं कौन से है। सेवरल फील्ड इन प्रोटेस्ट अगेंस्ट तालिबान। तो तालिबान में देखिए आप खुद फीमेल और मेल प्रोटेस्टर्स बाहर आ चुके हैं तालिबान में के काफ़ी दूसरी सिटीज़ में और काबुल में भी ऑन इंडिपेंडेंस डे, वहाँ के इंडिपेंडेंस डे पे फ्लैग वेविंग डेमोन्स्ट्रेटर्स टू द स्ट्रीट्स ऑफ अफगान सिटीज इंक्लूडिंग तालिबान, और उसमें काफ़ी लोगों को मार भी दिया तालिबानीज ने। नेक्स्ट वन इज US ने एक अफर्मेशन दिया है कि US ट्रूप्स वहाँ कम्प्लीटली नहीं निकलेंगे 31 अगस्त तक ऑलमोस्ट, जब तक सारे इवैक्यूएशन जितने भी US के लोग वहाँ फंसे हैं काबुल में उनकी इवैक्यूएशन ना कर दे तब तक 31 अगस्त तक US के ट्रूप्स वहाँ से हटने नहीं वाले हैं, डोंट वरी, ऐसा अफर्मेशन और एक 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 अच्छे से उनको स्टेटमेंट दिया है जिससे लोगों को टेंशन ना हो US वाले लोगों को ठीक है। सो दैट्स अनदर इम्पॉर्टेंट न्यूज़। ये सारी हो गई हमारी फॉरेन न्यूज़ भी, बिजनेस न्यूज़ में आज कुछ खास नहीं है, सिर्फ फॉरेन न्यूज़ में एक न्यूज़ देखनी है जो लिखनी भी है आपको, लिखिएगा गाइज ये वाला स्टार मार्क कर रही हूँ, एवरीबडी प्लीज राइट डाउन। बिपाशा गेट्स इंडिया अनदर सिल्वर मेडल। संजू बटेरी बुक बर्थ्स इन फाइनल। सो बिपाशा फाइनल में हार चुकी है बट फिर भी ऑफकोर्स सिल्वर मेडल मिल चुका है उनको। वुमेन 70 kg गोल्ड मटेरियल हाउट में उन्होंने वर्ल्ड जूनियर रेसलिंग चैम्पियनशिप में जीता है सिल्वर मेडल। सो अनदर मेडल लेके आई है ये बिपाशा, ये ध्यान में रखना है आपको ठीक है। सो दैट वॉज अनदर इम्पॉर्टेंट न्यूज़।
ऑलमोस्ट आज के दिन के सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैंने आज के सेशन में कवर किए हैं. आज 20th अगस्त, ऑलमोस्ट सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ कवर हुए हैं. एडिटोरियल भी डिटेल में करवाया है. आई होप आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा. अगर अच्छा लगा तो लाइक बटन हिट करो, कमेंट करो कैसा लगा. एंड या आई होप दिस सेशन वॉज हेल्पफुल टू एवरी वन. थैंक यू सो मच गाइज, बाय बाय. एंड मैं आज एक लाइव क्विज लॉन्च कर रही हूँ अभी जल्दी से, वो आप लोग ज्वाइन कर लीजिए. एंड देन बाय बाय. प्लस स्टूडेंट्स प्लीज़ ध्यान में रखिए, आज से सारे 2022, 2023, इवन 2021 एस्पिरेंट्स आ सकते हैं वाली क्लास में. स्टैटिक जीके कराने का प्लान है. सो ऑफकोर्स 2023 एस्पिरेंट्स का बैच है, बट स्टैटिक जीके उनको तो करंट अफेयर्स अभी नहीं पढ़ना है, तो उनको स्टैटिक जीके करवाऊंगी आज की क्लास में. ठीक है, प्लस क्लास है आज से जो नया बैच चालू हो रहा है 2023 एस्पिरेंट्स का, उसमें. थैंक्स रिंकू फॉर आंसरिंग दानिया. येस दानिया, इट स्टार्ट्स एट 10:15. ओके चलो, आई फर्स्ट ऑफ ऑल जिसने भी अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं किया, प्लीज गो एंड डाउनलोड, साइन अप यूजिंग निधि लाइव कोड. ओके, एंड देन मैं क्विज लॉन्च करने जा रही हूँ अभी, लाइव क्विज, जो कि आपको बहुत अच्छा प्रैक्टिस करवाती है, प्रैक्टिस क्वेश्चन होता है. तो ये लाइव क्विज मैं लॉन्च करने जा रही हूँ गाइज. इसके ऊपर इसके उसको ओपन करने के लिए कोड चाहिए होगा, वो कोड मैं आपको दूंगी, उससे ओपन करना. बाकी सबको समझता है लाइव क्विज कैसे ज्वाइन करना, चलो एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ फिर लॉन्च करती हूँ. गो टू योर अनअकैडमी लर्निंग ऐप. नीचे तीन आइकन्स होंगे, जिसने भी डाउनलोड ही नहीं किया तो पहले कोड डाउनलोड कीजिए, निधि लाइव कोड यूज़ करके डाउनलोड कर लीजिए, मतलब स्टार्ट कर लीजिए ऐप. और फिर मैं जो जी लाइव क्विज देती हूँ उसको आप ज्वाइन कीजिएगा, कोड मैं बताऊँगी वो डाल के. तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप में आप जब भी जाओगे, नीचे तीन आइकन्स हैं, उसमें से मिडिल में सेल्फ स्टडी का आइकन है. तो सेल्फ स्टडी के आइकन पे क्लिक कीजिए. एंड देन सेल्फ स्टडी के आइकन पे क्लिक करने के बाद जो पेज खुलेगा उसमें आपको टेस्ट करके एक पार्ट होगा, वो उस पर क्लिक कीजिए. वो क्लिक करोगे तो लाइव क्विज वाला पेज खुलेगा, उसमें आपको जीके का क्विज दिखेगा, वो आप क्लिक कीजिए. एंड फिर मैं जो कोड बताती हूँ वो एंटर कीजिए, एंड देन लाइव क्विज ज्वाइन कीजिए. ठीक है, चलो आई एम लॉन्चिंग द लाइव क्विज, प्लीज़ वेट, मैं कोड बता देती हूँ. एंड 11:30 मैं स्टार्ट करूँगी क्विज. जीके का ही कर रही हूँ गाइस. सिर्फ जीके लिख रही हूँ. ठीक है, हियर इज योर कोड गाइस, 8145 07. सभी लोग अभी से ही ज्वाइन करके रखिए. ये कोड यूज़ करके ज्वाइन कीजिए. 11:30 को शार्प स्टार्ट कर लूँगी, तब तक दूसरे लोगों को भी चांस मिलेगा, वो लोग देखेंगे, वैसे वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं. ठीक है, और मैं मेरी टेलीग्राम चैनल पे भी इस कोड को आपको दे देती हूँ, इसको लाइव क्विज को कॉपी कर देती हूँ, वहाँ से भी लिंक से भी आप जा सकते हो. देखिए मैंने टेलीग्राम पे भी डाल दिया है. ऑलराइट, सो आई होप दिस सेशन वाज हेल्पफुल टू एवरीवन. थैंक यू सो मच गाइस, लाइव क्विज भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा. मोविक इज सेइंग मैम गुड मॉर्निंग, आई थिंक आई गॉट लेट टुडे, या द क्लास इज ऑलमोस्ट ओवर बेटा. आप रिकॉर्डिंग देख लीजिए मोविज अभी. ठीक है, मैं एकदम ठीक हूँ, थैंक यू फॉर आस्किंग. रिंकू बताया मैंने कोड 8145 07. ठीक है, ज्वाइन नहीं हुआ है किसी ने, किया नहीं है, जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए. 11:30 को स्टार्ट करूँगी, स्टार्ट करने से पहले टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगी 2 मिनट पहले कि अभी स्टार्ट करने जा रही हूँ. ठीक है, सो एवरीबडी बी रेडी एट 11:30.